रुक करेंगे इस बीच आ रही एक और बड़ी खबर की और बड़ी जानकारी यहां पर आपको बता दें, बड़ी खबर आ रही है वो आपको यहां पर बताने जा रहे हैं। तो बता दें आपको ये इस वक्त की बड़ी खबर, दिल्ली विपक्षी दलों के ने आज बैठक बुलाई है। इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, आपको बता दें 12 सांसदों के निलंबन पर यह बैठक जो है वो बुलाई गई है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं दिल्ली से, जहां पर विपक्षी दलों की बैठक आज होने वाली है। तो आज सुबह 10 बजे ये बैठक होगी। इस वक्त की बड़ी खबर आपको यहां पर बता दें 12 सांसदों के निलंबन पर यह बैठक जो है वो यहां पर होने जा रही है। दिल्ली से इस वक्त की बड़ी खबर, आज सुबह 10 बजे ये बैठक होगी। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे विपक्षी दलों की बैठक आज होने जा रही है। तो इस वक्त की बेहद बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं, दिल्ली से 12 सांसदों के निलंबन पर आज ये बैठक होने जा रही है। कल संसद के दोनों सदनों में जमकर हंगामा हुआ था और इस बीच कुछ सांसदों को निलंबित कर दिया गया था। फिलहाल आज ये बैठक विपक्षी दलों की होने जा रही है।